देखो बच्चों, यहाँ पर तो बहुत सारी ईंटें हैं। बच्चों, ये किस लिए आई हुई हैं यहाँ पर आज, और इनको कौन लेकर आया है बच्चों? अरे ये क्या? ये देखो बच्चों, यहाँ तो एक ट्रॉली है बच्चों, और ये ट्रॉली तो इस ट्रॉली से जुड़ी हुई है। और देखो बच्चों, ये वाली ट्रॉली इस ट्रॉली से जुड़ी हुई है, और बच्चों ये वाली ट्रॉली इस ट्रॉली से जुड़ी हुई है। वाह, इतनी सारी ट्रॉलियाँ! और देखो बच्चों, अरे ये तो मिनी ट्रैक्टर है। मिनी ट्रैक्टर के पीछे इतनी सारी ट्रॉलियाँ जुड़ी हुई हैं बच्चों, बहुत अच्छा। और ये कौन बैठा हुआ है इस पर? ओह, ये तो देखो बच्चों, हल्क बैठा हुआ है इतनी सारी ट्रॉलियों को जोड़ करके। और ये कहाँ जा रहा है बच्चों? अरे अरे हल्क भाई, कहाँ जा रहे हो तुम? अरे भाई देखो ना, मैं अभी तो ईंटें लेकर आया हूँ, अब मिट्टी लेने जा रहा हूँ। ओहो, देखो बच्चों, ये ड्राइवर इन सभी ट्रॉलियों में अभी बहुत सारी ईंटें लेकर आया है। बहुत अच्छा। और ईंटों के बाद इन सभी ट्रॉलियों में मिट्टी लेने जा रहा है। और ये देखो बच्चों, मिट्टी लोडिंग के लिए वाह, फावला देखो ट्रॉली में रखा हुआ है। बहुत बढ़िया। अरे अरे, मिट्टी लाकर और ईंटों से तुम क्या बनाओगे? अरे भाई, एक रोड बनाऊंगा, सुंदर सा रोड ट्रैक्टर चलाने के लिए। ओहो, देखो बच्चों, एक मिनी ट्रैक्टर इतनी सारी ट्रॉलियों में मिट्टी लाएगा और नया रोड बनाएंगे ये बच्चों इन ईंटों की मदद से और मिट्टी ला करके। बहुत अच्छा। चलो चलो, हल्क चलते हैं फिर मिट्टी लेने सभी ट्रॉलियों में। चलो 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 चलो। वाह, चलो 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 चलो। अरे रुक जाओ, देखो हल्क भाई, यहाँ पर अरे ये तो मिट्टी खुदाई करने वाला गड्ढा है। यहाँ पर तो बहुत अच्छी मिट्टी है। क्यों ना हल्क भाई यहीं से मिट्टी खोदें? हाँ भाई, यहीं से सभी ट्रॉली में मिट्टी भर लेते हैं। हाँ हाँ, चलो चलो आगे बढ़ाओ, सभी ट्रॉलियों में यहीं से मिट्टी भरेंगे। रुक जाओ। हाँ ठीक है भाई। चलो चलो बच्चों, एक एक करके सारी ट्रॉलियों में मिट्टी भरनी होगी। चलो चलो, इस वाले फावले की मदद से यहाँ से मिट्टी खोदेंगे गड्ढे में से। ये देखो बच्चों, वाह, और यह ट्रॉली में भरेंगे। बहुत अच्छा। और मिट्टी लेंगे बच्चों, ये देखो, वाह, और मिट्टी खोदेंगे बच्चों। ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली तो मिट्टी से भर गई है। बहुत अच्छा। चलो चलो ड्राइवर, थोड़ा सा आगे बढ़ाओ। हाँ ठीक है भाई। चलो चलो आगे करो, थोड़ा सा आगे कर लो। रुक जाओ। बहुत अच्छा। अब बच्चों, हम इस ट्रॉली में भी इसी गड्ढे में से मिट्टी भरते हैं खुदाई करके। ये देखो बच्चों, वाह, और भरेंगे बच्चों। ये देखो, बहुत अच्छा। बच्चों बहुत मज़ा आ रहा है वीडियो में तो। ये देखो, और मिट्टी भरेंगे। वाह, देखो बच्चों, एक और ट्रॉली भर डाली हमने तो मिट्टी से। बहुत अच्छा। चलो चलो, अगली ट्रॉली को आगे लाएंगे। अरे अरे ड्राइवर, आगे बढ़ाओ, अगली ट्रॉली को आगे लाओ। हाँ भाई, बढ़ाता हूँ। चलो चलो, थोड़ा सा आगे बढ़ाओ। रुक जाओ। बहुत अच्छा। अब बच्चों, हम इस ट्रॉली में मिट्टी भरते हैं इसी वाले गड्ढे में से खुदाई कर करके। वाह, चलो चलो खुदाई करते जाओ और मिट्टी भरते जाओ। बहुत अच्छा। ये देखो बच्चों, इसमें तो बहुत सारी मिट्टी आएगी। बहुत बढ़िया। ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली भी भर गई। एक और ट्रॉली भर डाली हमने। अब बच्चों, एक और ट्रॉली बाकी है। चलो चलो ड्राइवर, जल्दी से आगे करो, एक और ट्रॉली है। हाँ भाई, करता हूँ। चलो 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 चलो। वाह, रुक जाओ। अब बच्चों देखो, हम इस ट्रॉली में मिट्टी भरेंगे फावले से। ये देखो बच्चों, बहुत अच्छा। और गड्ढे में से खोद खोद करके मिट्टी भरते जाएंगे बच्चों। ये देखो, वाह, और भरेंगे बच्चों। ये देखो बच्चों, ये ट्रॉली भी भर गई है। बहुत अच्छा। देखो बच्चों,
हमने सारी ट्रॉलियाँ मिट्टी से भर डाली। बहुत अच्छा। चलो चलो, फावले को हम ट्रॉली में ही रख लेंगे बच्चों। ये देखो, बहुत अच्छा। चलो चलो ड्राइवर, देखो सारी ट्रॉलियाँ हमने आज इस गड्ढे में से ही भर दी। बहुत अच्छा। चलो चलो अब, चलो चलो, चलो चलो, चलो चलो, चलो चलो, चलो चलो। रुक जाओ, देखो बच्चों, यहाँ पर ईंटों के पास ये देखो, हम सारी ट्रॉलियों में मिट्टी लेकर आ गए बच्चों। बहुत अच्छा। चलो चलो ड्राइवर, अब तो तुम रोड बनाना, एक सुंदर सा रोड मिट्टी से और ये देखो ईंटों से। वाह, बहुत अच्छा रोड बनेगा आज तो। बहुत बढ़िया। तो बच्चों, आज की वीडियो में तो इतना ही। मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में बच्चों। बाय बाय बच्चों।